हेलो एंड वेलकम गाइस, मैं हूं तस्खीर और इस वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पर रिएक्ट कर रहा हूं मैं। वसीम वकार शोएब बेस्ट ट्रायो एवर शारजा का फाइनल 2002 के उन मोमेंट्स पर रिएक्ट करूंगा मैं, जिसमें ये तीनों जो है बेस्ट जोड़ी मानी जाती थी बॉलर्स की, और ये बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे इसमें। चलिए देखते हैं इनकी जोड़ी का कमाल। लेट्स स्टार्ट द वीडियो नाउ। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वसीम अकरम इन ओके वर्सेस श्रीलंका था ये फाइनल। व्हाट अ बॉल मैन। Inside edge. The replay of that ball is टांगों के बीच में से निकली थी क्या? फिर टप्पा खाया और क्लीन बोल्ट। ओ मैन दिस इज फोर। ओके ओ मैच शे गुस्से में वसीम अकरम को। ओ हो फिर से गुस्सा आ गया, कुछ मिला नहीं बॉल पर। ओके नाउ शोएब अख्तर टेकिंग रिवेंज। आउट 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 आउट, खुद ही पकड़ी है उन्होंने। बदला पिछली बार का वसीम अकरम का बदला लिया है इन्होंने। ब्यूटीफुल डिलीवरी, ब्यूटीफुल, कोई चांस नहीं इधर उधर, मौका नहीं हिट करने का। ये कोई हीरोइन थी शायद। वसीम अकरम, व्हाट अ यॉर्कर मैन, क्या गजब की यॉर्कर मारी है जूते पर। या This is the ball. बहुत जबरदस्त। Oh good, oh great delivery first up. Beautiful ball. That one swung back the other way. Yeah, one in to get Vaas out, and then one away. Just angling. बच गया. Get an inch. Oh, that was. I reckon that was a catch. Inzimar made a great effort. थोड़ी सी अंदर होती तो बोल था इसके। Normal hand. Watch this. Just dipping on him, but he got his hand to it. Oh, that's out. That's caught the catch. कौन था बॉलर? ये अख्तर। अख्तर रिवेंज लेकर जाते हैं बाद में। शोएब अख्तर ने कमाल किया होगा भाई इस मैच में। Has the ball now. Wakar. Oh, that's right. Beautiful reverse swing, in swinger. They've got the reverse swing going as well. And boy, when Wakar gets that reverse swing going, it does swing. How do you do it after 12 overs? That's an absolute beauty. What's swing ki tareef ho rahi hai aur ye he's already committed to the stump. Mujhe abhi bhi nahi dikhai diya sahi se. Tremendous bowling. कहाँ से घुसी थी यार बॉल? वंस अगेन एल बी डब्ल्यू। या ओ रिजेक्टेड। अख्तर वंस अगेन
कितने विकेट लिए भाई, तीसरा तो ये देख रहा हूँ मैं। ओ बैट पर थी, एक और विकेट चौथा। The young Shoaib Akhtar, कैसे लग रहे हैं इसमें? Rashid Latif taking it on the bounce. Dharmasena is not very sure. But he's made his crease or not. Razak was the fielder. Not a great throw, but great take from Rashid Latif with the bails, and I think he's just made it. Or has it? He's safe. It's going to be touch and go. बॉल आई पकड़ी, बच गए शायद। बच गए। मुझे लगा पहुंच गया बंदा। वकार, ओह शिट मैन, सबसे जबरदस्त विकेट लग रहे हैं इनके मुझे। कहां से घुसेड़ते हैं बॉल यार, कमाल है। ये देखिए बॉल कहां जा रही है, हवा में उड़ती हुई गई और वापस स्टंप पर आ गया। बैट्समैन को उम्मीद थी कुछ ज्यादा अंदर आएगी, लेकिन स्विंग यार क्या जबरदस्त करा रहे हैं यार ये। मुरली का खत्म। पाकिस्तानी कैप्टन राइट वे विनिंग द टॉस एंड द वे द बॉलर्स बॉल आफ्टर getting 295, the Pakistani bowl is really fire, starting from Wasim Akram. Fire, such a fire the bowling in. What a match they were having. I'm sure the Sri Lankans wanted to forget about this game. Sharjah Cup 2002 ki winner Pakistan. And teenon ki jodi ne kamal kiya bhai, Waqar, Wasim aur Shoaib. Very disappointed matches for Sri Lanka, no doubt about it. They've got to feel sorry though for Sri Lanka. Things just didn't go right for them today. They lost that important toss. Then a good opening start for Pakistan. Imran Nazir in great touch. Johana played well. And then that unfortunate injury to Murli. And I thought that just set the apple cart to the Sri Lankans a bit. They couldn't just recover from the shock and the seriousness of that setback really for Sri Lankan cricket. And when they came out to bat, they needed to do something. Destroyed. They're looking at a big target here. Sri Lankan team. Wasim Akram, Shoaib Akhtar is being in great form. It was always going to be very difficult for Sri Lanka. ज़बरदस्त, इन तीनों की जोड़ी जो है ना यार, क्या कमाल की तिगड़ी थी इनकी इस मैच में। तो इन्होंने सच में कमाल कर दिया था, एक के बाद एक ऐसी बॉलिंग। वसीम अकरम शेट मैन, ज़रा सा चूक रहे थे वो अगर तो, इतना ज़्यादा गुस्सा कर रहे थे, मतलब इतने अग्रेसिव थे वो भी पिच पर, ग्राउंड पर, पिच नहीं, पिच तो यार छोटी सी होती है, ग्राउंड पर वो इतने ज़्यादा अग्रेसिव नज़र आ रहे थे कि यार ज़रा सी मिस हो जा रही थी, यॉर्कर मारी उन्होंने, मिस होकर चली गई, विकेट नहीं मिला, तो इतना अग्रेशन था उनके अंदर कि यार ये चौका पड़ गया तो अग्रेशन दिखा रहे थे। तो वो था एक जुनून, वो जज्बा था उस टाइम यार, उस टाइम के खिलाड़ियों में। तो ये वो गोल्डन टाइम था जहाँ पर बहुत ही बेस्ट बेस्ट प्लेयर्स थे पाकिस्तान में, इंडिया में, उस वक्त के जो खिलाड़ी थे, उस वक्त का जो क्रिकेट था उसका मज़ा अलग है। अब बहुत एडवांस भी हो गया है लेकिन मज़ा अभी भी है। तीनों की जोड़ी कमाल की थी, लेकिन वकार से मैं काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुआ इस वीडियो सेक्शन में, जितना भी ये वीडियो क्लिप था इसके अंदर। वकार ने यार क्या कमाल की बॉलिंग कराई है, कमाल के बॉलर थे यार वो। मैं उनके बारे में सुना था, जाना था मैंने कई एक वीडियोज़ में उनके बारे में, छोटी छोटी चीज़ें मैंने जानी थी कि वो अच्छी बॉलिंग कराते थे, बहुत ज़बरदस्त बॉलर थे, एंड मैंने देखा हुआ भी था, लेकिन इसमें भी यार उन्होंने इतनी ज़बरदस्त बॉलिंग कराई है, मतलब स्विंग ऐसे हवा में उड़ती हुई गेंद जा रही है,
और अपनी लेंथ उनकी बिल्कुल एक्यूरेट है, और वो जाकर टप्पा खाते ही बॉल और ज़्यादा लाइन चेंज करती है उनकी। तो वो टैलेंट इनके पास बहुत ज़बरदस्त था कि बॉल को हवा में उड़ा देते थे। एंड शोएब अख्तर को मैं ये कह रहा था क्योंकि ये वीडियो जो जिस हिसाब से जितनी गेंद इसमें थी उसके हिसाब से मुझे ये लग रहा था कि वसीम चूक जा रहे थे बॉलिंग कराने के बाद। फिर ऐसा सीन बन रहा था मेरे माइंड में, ये था तो नहीं, कुछ ओवर्स का गैप होगा, कुछ काफ़ी ज़्यादा गैप होगा बीच में, लेकिन मेरे माइंड में ये सेट हो रहा था कि वसीम करा के गए, उनसे कुछ हुआ नहीं, विकेट नहीं मिला उनको। उन थोड़े से डिसअपॉइंट रहे अपनी बॉलिंग से, या मतलब विकेट ना मिलने से, अपनी बॉलिंग से तो नहीं। तो शोएब अख्तर आए और उनका बदला लिया, उन्होंने रिवेंज लिया, बॉल कराई, विकेट लिया, 3-4 विकेट लिया यार शोएब अख्तर ने ज़बरदस्त तरीके से। इतनी बढ़िया लेंथ डाल रहे थे, इतनी बढ़िया लाइन डाल रहे थे, सुपर यार इन तीनों की जोड़ी तिगड़ी ने कमाल कर दिया। मज़ा आया इस मैच को देखकर। शारजा कप 2002 का पाकिस्तान जीत गई थी। तीनों को यार, तीनों लेजेंड थे उस वक्त के बॉलिंग के, किसी को कम नहीं बता सकते। बस इम्प्रेस किसने ज़्यादा किया वो बोल सकता हूँ मैं। कमेंट सेक्शन में बताओ कैसा लगा ये वीडियो। ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए सब्सक्राइब करिए, लाइक करके शेयर करें वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, साइनिंग ऑफ।